हार्दिक पांड्या, हार्दिक पांड्या। ओए अंकित बयानपुरिया। राम राम भाई सारा नया। Hi, Hi, where are you from? I'm Italy. Oh my god, I was just talking to a girl from Italy right now, you know? Really? But she was not like you. What? She was so beautiful, you know? I was just kidding. जनता माफ नहीं करेगी। क्या सीन है? Hi. इतनी खुशी. Your hair look very beautiful, you know? The blonde hair girl. Thank you. But your face doesn't. Please do not. अरे यार, skip करके चली गई यार. ये है रश्मिका मांडर. बढ़िया. ये कौन है पता है? भाई, यही है वो जिसपे मेरे को प्यार आया, बाकी सब बेकार थी. सबसे बढ़िया ये वाली. अच्छा बहन के हाय. अब काटो डाले तो दिल कभी जलता है आँखों ना डर को मेरे से डरे फिर क्या हुआ फिर क्या अगले दिन अपने मोहल्ले में Hi. Don't skip, please do not go. I want to talk to you. वो देख तेरी होने वाली भाभी। Where are you from? I am not able to listen your voice. Hello. जब्बा You're not speaking right. You are only lip sync right now. By the way, after seeing you, I want to say you something. Okay? Why are you scolding me? I'm saying. ऐसी बीवी हो ना आदमी का चेहरा खिला रहता है। Okay. Now let me say. After seeing you, I feel that you are going to be a big problem in my upcoming life. Ask why? Because I want to fuck all my problems very hard. Hi. Can you play the guitar? Are you Indian? Yes, I am Indian, and you, the right girl, is also Indian, I guess. I'm also Indian. No, you are not Indian. You don't look like Indian. I am. I'm from Bangalore. मेरे को जाना पड़ेगा। You are from Bangalore. What's your name then? Niti Shetty. No, you are not Indian. You don't look like Indian. Your accent. हिंदी बात करो। कैसे हम? अरे, ओ भाई, यार तुम लोगों का एक्सेंट बिल्कुल एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए। बड़ी प्यारी है। Wait. Let me play a song for you. Which song are you familiar with? आपको जो पसंद गाना हो, या फिर मैं मेरी तरफ से कुछ भी सुनाता हूँ। आप चला। हाय इतना सुकून। इतनी क्यों तुम खूबसूरत हो के सबको हैरत हो, दुनिया में सचमुच ही रहती है परियों से भी ज्यादा प्यारी सी रही कोई। हाँ, इतना क्यों बोलो हंसी तुम हो जो देखे तुम हो, देखो ना मैं भी हूँ खोया सा बैठा सा मुझसे भी छाई है दीवानगी।
तुम्ही को मैंने पूजा, तुम्ही को चाह पाना, तुम्ही को मैंने देखा, तुम्ही को मैंने जाना, जो होश था वो तो गया, बदल की ये खुशबू जगन लगी जादू, तो के बेकाबू हो गया। How was it? हे हाय गाइज, मेरा नाम है त्रिलोक तेली। आई होप तुम लोगों को वीडियो बहुत पसंद आया होगा, और अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो कौन सा पार्ट सबसे बेस्ट लगा। चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलना, ताकि जब भी मेरा नेक्स्ट वीडियो आता है तुम लोगों को उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। टिल देन टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।